नमस्कार दोस्तों, मैं हिम्मत सिंह शेखावत। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जे होम्स में। हर बार की तरह मैं इस बार भी लेके आया हूँ आपके लिए एक शानदार विला। आप देख सकते हैं। हम अंदर चलें उससे पहले आपको मैं इसका एनिमेशन, बाहर से एनिमेशन दिखाना चाहूँगा। आइए आप अंदर। इसका पार्किंग एरिया है फुल 101 गज में बना हुआ है दोस्तों। या कोई भी छोटी या बड़ी गाड़ी इजीली आप आराम से लगा सकते हैं यहाँ पे। तो इसके टैंक की तो 7000 लीटर की टैंक कैपेसिटी इसके पानी की। साथ ही हम बात करें दोस्तों तो साथ में इसके अंदर सीलन की है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो इसलिए टाइल का वो कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। यहाँ टाइल दी गई है, नीचे नीचे टाइल लगाई गई है। बहुत ही अच्छे कलर के अंदर है, अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ में टाइल दी गई हुई है। आइए हम साथ में चलते हैं ड्राइंग रूम के अंदर। बाहर से दिया हुआ है इसका मेन गेट उधर ही है। ड्राइंग रूम का गेट है। आइए आपको दिखाना चाहूंगा मैं। आप ये देखिए, एक अच्छे वॉलपेपर के साथ में फोर सीलिंग, बिल्कुल प्यारा सा फोर सीलिंग का डिजाइन दिया हुआ है। अंदर चलते हैं दोस्तों। ये अपना मेन डोर है। चाहे तो उधर ड्राइंग रूम से भी आ सकते हैं। आप जो भी बनाना चाहें इसको, ड्राइंग रूम, बेडरूम, आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये बीच में हॉल आ गया। हॉल के अंदर एक अच्छा सा पेंट वॉलपेपर, बिल्कुल लग्जरियस फील हो रहा है टच करने पर भी। आप फोर सीलिंग की बात करें तो प्यारा सा बिल्कुल फोर सीलिंग के न्यू डिजाइन में एक कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। बेसमेंट के साथ ही एक रसोई दी हुई है, बिल्कुल प्यारी सी फुल स्पेस के साथ में ये किचन दिया हुआ है। फुली मॉड्यूलर किचन है, आप देख सकते हैं। मॉड्यूलर किचन के अंदर एक अच्छी शेड दी गई है अपने बर्तन वगैरह रखने के लिए। साथ में चले तो इधर मास्टर बेडरूम है, एक अच्छे स्पेस के साथ में। आप देख सकते हैं एक प्यारी सी वॉलपेपर दिया हुआ है, वही फोर सीलिंग का काम है। एक अच्छा इसमें दिया हुआ है। एसी का कनेक्शन है, हर रूम के अंदर एसी का कनेक्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। बाद में साथ में इधर अटैच रेड बाथ दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छे स्पेस के साथ में। इधर देखिए आप, वेंटिलेशन एरिया है। आप गर्मी के दिनों में भी कूलर वगैरह कुछ भी रख सकते हैं, तो कोई भी आपको उमस से या कोई भी परेशानी नहीं होगी। अलमारी दी गई है। आओ दोस्तों, मैं आपको ऊपर की तरफ लेके चलता हूं। यहां से एक बाहर की तरफ से ही एक स्टेज दी गई है, जिसमें ऊपर की तरफ लेके चलता हूं। अटैचमेंट में ही यहाँ किचन दिया हुआ है कि आराम से एक अच्छी फैमिली आराम से बैठ के अपना डिनर ले सकती है, लंच ले सकती है। अच्छा वॉलपेपर देखिए, फिनिशिंग इसकी कितनी प्यारी है, ये देखिए आप। और फोर सीलिंग भी दी हुई है ऊपर। साथ में यहाँ पे अटैच लेट बाथ एक अच्छे स्पेस के साथ में आपको मिलेगा। साथ में देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक मास्टर बेडरूम है, फुली स्पेशल है, बिल्कुल ऊपर फोर सीलिंग का काम है। अच्छा टच पैनल है, ये देखिए, बिल्कुल वॉलपेपर फिनिशिंग के साथ में। इधर भी आपको एक अलमारी मिल जाएगी एक अच्छे स्पेस के साथ में। यहां भी साथ में आपको एक बाथरूम की व्यवस्था है, सुविधा मिलने वाली है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, यहाँ भी आपको वेंटिलेशन के लिए फुल कूलर वगैरह या कोई भी सामान वामान रख सकते हैं आप यहाँ पे। और सर्दियों में तो धूप का आनंद ले ही सकते हैं साइड में आके। बाहर की तरफ आप देखेंगे तो इधर एक रूम है, एक अच्छा आप बेडरूम बना सकते हैं। ये देखिए, एक अच्छे स्पेस के साथ में है, बिल्कुल वही सेम चीज है जो नीचे थी वो ऊपर बनी हुई है। ये वॉलपेपर का इधर भी एक अच्छा वो दिया हुआ है, बिल्कुल। इधर भी ये अलमारी दी गई है, ये देखिए आप दोस्तों, एक अच्छा स्पेस है इसमें भी। अब बाहर की तरफ आ जाइए तो इधर से देखिए कितना खूबसूरत नजारा है। ये देखिए, यहाँ पे आराम से आप बैठ सकते हैं, लोग चेयर लगा के। आइए,
आइए दोस्तों, स्टेयर के अंदर भी देखो फुल स्पेस है, एक अच्छा मोटा है या पतला जैसा। दोस्तों हम टेरिस पे आ चुके हैं, ये इसका टेरिस है। ये 101 गज में बना हुआ विला है, बहुत ही। ये देखिए आप इधर से, आप लोकेशन दिखाते हैं आपको। आइए आप यहाँ से देखिए, एक खूबसूरत सा डिजाइन एक दिया हुआ है, एक अच्छा सा। इसका लुक बहुत ही अच्छा है, प्यारा सा लुक है। नीचे देखिए आप, कि नीचे देख सकते हैं, एक अपना जो पार्किंग एरिया वो आ गया है नीचे। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा आज का विला? ये लोकेशन देखिए, बिल्कुल आबादी वाला क्षेत्र है। अगर आपको हमारा विला अच्छा लगा तो प्लीज ये हमारे कांटेक्ट, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू दोस्तों।